वालेकुम दोस्तों, कैसे हम सब। तो दोस्तों आज एक गुड न्यूज़ है। वो गुड न्यूज़ ये है कि आज मेरे पास तोते आए हैं। तो तोते दिखाने से पहले आपको तोते दिखाते चलिए। जो आपको दोनों नज़र आ रहे हैं, ये केज पहले वाला है, पर ये दोनों तोते पहले वाले नहीं है, एक वैसा है पर ये दोनों ही अलग है। ये देखिए, ये ऑरेंज वाला तो मुझे बड़ा ही प्यारा लगता है केज था, जिसके ऊपर ये हमारा मिठू तोता और ये हमारी डव थी। अब उसके नीचे वाले पोर्शन में हमारे पास आ गए हैं तोते। ये दोनों पहले वाले और ये दोनों और न्यू आए थे। मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ, ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। एक वो ऊपर वो हैं जो न्यू आए थे, और एक वो पुराना है और एक ये वाला पुराना है। ये दोनों पुराने हैं। और अब इनको मैंने यहाँ पे शिफ्ट कर दिया और ये यहाँ पर आ गए और नीचे आ गए हमारे रैबिट्स जो कल बारिश में भीग चुके थे। कबूतरों के पास सबसे ऊपर वाले कबूतर दोस्तों, आपने देखा था कि इनके बच्चे पहले छोटे होते थे माशाल्लाह से। अब ये देखिए, ये दोनों बच्चे खड़े हैं। खुल क्यों नहीं रहा, खुल गया। ये वो वाली मादी है, ये वाली। ये नहीं, पहले तो ये वाली बैठी हुई थी ऊपर, मेरे ख्याल से अब वो बैठा हुआ, नर बैठा हुआ है। साइड पर हटना अंकल जी अंकल जी साइड पर हटिएगा, हमने अंडा देखना है। अंकल जी साइड पर हट ही नहीं रहे। बात नहीं। अच्छा जी, तो दोस्तों नीचे माशाल्लाह से ये वाला इनका जो एक बच्चा था वो फुल वाइट कलर का, माशाल्लाह से वो भी बड़ा प्यारा अब हो चुका है। ये देखिए, पास जाते हैं दोस्तों। मैं इनको इसलिए नहीं पकड़ता कि ये लोग सारे डिस्टर्ब हो जाते हैं। ये देखिए, ये लास्ट पोर्शन वाले जो दो थे, ये वो वाले और उनके साथ वाले माशाल्लाह, ये तो मैं अभी भी देख रहा हूँ उनके साथ वाले ये वाली मादी ने भी अंडा दे दिया है। ये देखिए दोस्तों, आज हम लोग इनका अंडा नहीं उठाते, अंडा हिल भी जा सकता है, ज़ाया हो जाएंगे ऐसे। चलो, हमारा एक और कबूतर और हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये वो दोनों बच्चे हैं, छोटे छोटे जो होते थे। तोतों को मैंने दाना पानी नहीं डाला हुआ, इनको मैं दाना पानी पहले डालता हूँ, फिर ये हंसी खुशी यहाँ पर रहेंगे। ये पड़ा हुआ है दाना, यहाँ से दाना निकालते हैं और इसमें पहले दाना डाल देते हैं। आगे इसमें दाना आ गया, अभी उनको डालते हैं। भाई पानी, ये आ गया इनका पानी और दाना, इनको मैंने डाल दिया। अब ये लोग यहाँ पे ऐसी खुशी रहे। अभी तो थोड़े से डरे डरे हुए हैं और अब यहाँ पर सब ठीक ठाक है, सब अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक ठाक है। पहले भी गाजर खा लिया, अब दोबारा इनको गाजर डालते हैं। ये ले लो, अब बस एक ही गाजर आएगी तो इसके मैंने दो हिस्से करके चारों को डाल दिया, क्योंकि पहले भी अब ये थोड़ी कम ही खाएंगे कि खा लेंगे, क्योंकि अब इनका पेट फुल है। आज की हमारी वीडियो आई होप कि आप सबको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अब देख लीजिए, इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।